शाम का दिलकश मंजर, ये साहिल और समंदर, कहते हैं आप न जाए, हम पर ये करम फरमाए। सुनिए तो कहती है बल खाती लहरें, आप जरा कुछ देर तो ठहरे। सुनिए तो रुकिए तो, क्यों है खफा, अरे कहिए तो, ऐसी क्या जल्दी जाने की, दीवाना तू माना, सुनिए दीवाने की